मुबारक हो, आप हमारे चैनल पे आए और लाइव स्ट्रीम का क्लिप है। वहीं पे हमने देखा था तो सोचे क्या कि एक वीडियो बना दिया जाए। 3 स्विच के बीच में मेन डिफरेंस है अभी। ब्लैक स्टॉक में नहीं था तो दिमाग ही नहीं लगा। और टेमो का रेड, ब्लू और ब्राउन, है ना, क्या डिफरेंस है? लीनियर, क्लिकी, टैक्टाइल। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले रेड स्विच, ठीक है ना। सबसे पहले रेड स्विच, कुछ ना फील होता है ये जब की को प्रेस करते हो, ना तुमको फील होता है कि ये किस जगह एक्चुएट हो। एक्चुएट का मतलब किस जगह ये की प्रेस हो गया। ये की अगर तुम कंप्यूटर में दबाते हो जंप होता, तो किस जगह क्लिक करने पर ये दबाने पर जंप हो रहा है तुमको पता ही नहीं चलता, है ना। इस जगह हो रहा है, इस जगह हो रहा है, इस जगह हो रहा है 2 लेकिन वो पता ही नहीं चलता। तो जो फर्स्ट टाइम लेता है क्या कहते हैं, मैकेनिकल कीबोर्ड, और अगर वो रेड ले ले तो उसको ये चीज़ पता ही नहीं चलता है कि भाई ये एक्चुएशन पॉइंट क्या है। वो चीज़ करने में बहुत टाइम लग जाता है, तो उसको पूरा दबाना पड़ जाता है। ठीक है ना। और तुम बोलोगे कि पूरे दबाने में तो साउंड नहीं है। बट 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 अगर मैं इसको लगाऊं जब, है ना, आई थिंक लगाते चलेंगे तो बेटर रहेगा। यू विल अंडरस्टैंड माई पॉइंट इमीडिएटली। ये वही कीबोर्ड है जो अपने रिकमेंडेड लिस्ट में, कॉस्मिक वाइट वाला। ठीक है, लगा दिया रेड। ठीक है ना। अब तुमको ये पता नहीं चल रहा है, तुमको ये पता नहीं चल रहा है कि की का एक्चुएशन पॉइंट कहाँ है। ठीक है ना। अरे यार, अरे गरीबी करने के लिए गरीबी से स्टैंड लॉक हो जाओ, लॉक हो जाओ, हो जाओ लॉक। हाँ ठीक। तो ये तुमको पता नहीं चल रहा है कि ये किस पॉइंट पे प्रेस हो रहा है की। और इनफैक्ट यू नो व्हाट, अगर हम इसको ना कनेक्ट कर दें पीसी से, दैट वुड बी अ लॉट बेटर, है ना। तुमको दिखाते भी चलेंगे। आई मीन रंग बिरंगा हमको मत दिखाओ, नॉर्मल रखो। ठीक है ना। नहीं, वो वाला कहाँ है जिसमें कि, जिसमें दबाने पे इफेक्ट आता, हाँ ये। ठीक है ना। ठीक से ये लग गया। ठीक है। अब अब ठीक, जाओ। तो ये देखो अभी प्रेस होने पर ये लाइट जलेगी। ठीक है। यहाँ पे अगर प्रेस करें इसको, ये देखो एक्चुएशन पॉइंट ये था। दिखा, फिर से देखो, दबा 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 दबा, ये हो, है ना, साइड से दिखा। ठीक है, ध्यान से देखना। दबाए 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 दबाए, इस जगह था। ठीक है ना। लेकिन ये जो फील है, जो 2 mm जो नीचे आता है, छी नाखून कट गई। एनीवेज, थोड़ा सा जो नीचे गया, मम्मी नेल कटर देना, लोग बेइज्जती करेगा। थोड़ा सा नीचे गया, इस जगह जो ये हुआ, ये लीनियर स्विचेस है। क्योंकि ना तुमको कुछ फील हो रहा है ना, ना तुमको कुछ फील, नीचे तुमको छोटा सा वो दिख भी रहा हो अगर नोटिस करोगे तो, दबने के समय, है ना तुमको कुछ फील हो रहा है कि भाई ये किस जगह पे प्रेस हो रहा है, ये फील ही नहीं हो रहा। ये रुको यार, कोई और कलर लाने दो। और कोई, और कोई, आरजीबी का बस यही काम है। हाँ ये ठीक है। भाई यार कितना देर जा रहा है। छोड़, इसी को तो देखा, देखा, देखा। तो पॉइंट क्या है मेरा, पॉइंट ये है कि वो जहाँ फील हो रहा है आर्मनेटेड, वो जहाँ फील हो रहा है वो तुमको पता नहीं चलेगा। ठीक। तो जो फर्स्ट टाइम कीबोर्ड लेगा उसको ये चीज़ चूंकि पता ही नहीं चलेगा कि भाई कहाँ पे है वो एक्चुएशन पॉइंट, तो वो क्या करेगा, वो क्या करेगा, इसको पूरा दबाएगा। है ना। नॉर्मली जो लोग कहते हैं कि भाई
ये की क्या कहते हैं, रेड स्विच साइलेंट होते हैं, तो बात सही है, साइलेंट है। एक्चुएशन पॉइंट पर कितना साइलेंट है ना, कुछ आवाज़ ही नहीं, माइक वहीं पे रखा है ना, एकदम साइलेंट। ठीक है। दिक्कत ये है कि स्टार्टिंग में जो पहली बार मैकेनिकल कीबोर्ड यूज़ कर रहा है उसको पता ही नहीं चलता है कि ये कहाँ पे है ना, तो वो क्या करता है, पूरा दबाता है। तो आवाज़ कैसी होती है, ऑफ कोर्स ब्लू का इतना नहीं है, बट साइलेंट भी नहीं है, अनलेस अनलेस तुम महीनों इस की को यूज़ किया हो, धीरे धीरे तुमको समझ में आ गया कि ये एक्सप्रेशन पॉइंट है। ठीक है। अच्छा किस चीज़ के लिए है, अच्छा है मोबा वगैरह गेम्स वगैरह जहाँ पे तुमको क्या कहते हैं, जल्दी की प्रेस करवा देंगे, वहाँ पे अच्छा है, कोई टेक्निकल फील नहीं, कोई वो नहीं, ओनली गेमिंग कर रहे हो तो अच्छा है। बाकी अच्छा इसको रहने देता ना, रेड को, यहाँ ब्लू है ही लगा हुआ, आर से रेड, बी से ब्लू, और ब्राउन किससे होता है, ब्राउन का सी बी आर ओ डब्ल्यू। ठीक है। अच्छा आते हैं अगले स्विच में, ये दिस इज द नेक्स्ट एंड ऑफ दिस स्पेक्ट्रम। अंग्रेजी हमको भी आता है। Anyways, ये है ब्लू स्विच। ठीक है। ब्लू स्विच में क्या है, नहीं ब्लू नहीं हटाओ, पहले ब्राउन दिखाता हूँ। ब्राउन में क्या है, तो समझ लो रेड के जैसा ही है, आवाज़ सुनो पहले, एकदम नाम मात्र वाले, लेकिन मेरे को ये फील हो रहा है, मैं उंगली पे ध्यान दो, है ना, नाखून को मत ध्यान दो, उंगली पे ध्यान दो, देखो क्या होता है, देखो हम प्रेस करते हैं, ठीक है, यहाँ तक गया, यहाँ तक गया, तो फिर से करता हूँ, फिर से करता हूँ, हमको यह हम तुमको अपना फीलिंग से बता रहे हैं, ठीक है, अपनी फीलिंग है तुम पे जाहिर कर रहे हैं, यहाँ तक जब यहाँ से यहाँ दबा रहे हैं तो हमको हल्का सा फील हो रहा है कि भाई ये रोकने की कोशिश कर रहा है, उसके बाद ज़रा सा पुश करते नीचे चला जाता है, तो मेरे को ये एक्चुएशन पॉइंट फील हो जाता है, तो मेरे को पता है कि भाई इसको यहीं तक दबाना है, यहीं तक दबाना है ना, इसको पूरा दबाने की ज़रूरत नहीं है, जैसे कि डेड को दबाते हैं तो, और ये चीज़ जो बंदा नया भी है वो भी समझ जाता है। दिस इज़ द रीज़न वाई जो भी अगर नया बंदा है ना, फर्स्ट टाइम कीबोर्ड यूज़ कर रहा है, रिगार्डलेस गेम के लिए ले रहा है किसके लिए, हम भाई ब्राउन ही रिकमेंड करते हैं इन प्लेस ऑफ रेड, और इसका रीज़न यही है, ये टेक्टाइल फील, ये जो फील आता है, ठीक है ना, ये जो फील आता है की कीबोर्ड के अंदर अगर थोड़ा सा दिख जाए, अगर देखोगे कि हल्का सा मूव हो रहा है वो फिन, बहुत मुश्किल है देख पाना, हाँ दिख रहा है, दिख रहा है, जैसे यहाँ तक आता है जल जाता है। ठीक है, अब उसको लगा के दिखाता हूँ। ठीक है, वैसे किधर किधर है, ठीक है, अगेन देखो कैसे कैसे होता है, कैसे काम करते हैं, रुको भाई इतना मत हिलो, ओह हाँ, यहाँ तक गया और हमको फील हो गया, यहाँ तक गया और ये हमको टेक्टाइल फील हो गया, साउंड सुन लो, ठीक है, साइड से दिखाता हूँ। हम चाह रहे कि आवाज़ थोड़ी लो, बाद में इसी के ऊपर वीडियो बना रहे हैं, कीबोर्ड का आवाज़ एक्चुअली ज़्यादा सुनाना चाह रहे हैं। एनीवे सुनो सुनो सुनो, ये ब्राउन, ऋषिकेश रीशूट रीशूट करेंगे जब सारा की निकालेंगे ना, तब रीशूट करेंगे, अभी खाली ब्लू ब्राउन कर देते हैं। तो ये है ठीक है, अब इसमें लगाया जाए की एक, ठीक है, ये है ब्लू, ये है ब्राउन, और ये है रेड, ये है ब्राउन, ये है रेड, अगर पूरा नीचे तक गया, ठीक है, ठीक है, और ये है ब्राउन, इसमें हमको ये फील होगा,
जैसे दबा रहे हैं कि हाँ भाई ये की दबने वाला है, तो हमको ये पूरा नीचे तक ये करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, और ये आदमी जल्दी सीख जाता है ना। ये जो फील है ना, ये हाँ अरे कुछ फील हो रहा है, ठीक है, इतने दूरी पर अपन टाइप कर सकते हैं। ये बंदा पहली पहली बार मैकेनिकल में आ रहा है, वो जल्दी फील कर जाता है। ये चीज़ रेड वाला फील ही नहीं हो रहा था। हाँ, इतने मिस्टाइप होते हैं शुरू शुरू में कि बंदा बोलता है भाग साला मर गया साला, मैकेनिकल को यूज करना है ना। इसलिए टेक्टाइल फील इज इम्पोर्टेंट ना। अगर तुम साइलेंट की खोज रहे हो, ठीक है ना, तो दिस फील जरा सा नीचे आया, ये जो जरा सा यहाँ तक आया, दबा, यहाँ तक आया, दबा, यहाँ यहाँ तक आया, दबा, है ना? इसमें रेड में कुछ नहीं, ठीक है। तो ये हो गया ब्लू वर्सेस रेड। अब मैं कहता हूँ अंग्रेजी में, नाउ योर वियर्ड कजिन, ये ये है ब्लू स्विचेस। ये अगर तुम अकेले रहते हो घर में, है ना, किसी से बातें बातें नहीं करते, चुपचाप रहते हो, तो ये बहुत अच्छा किया। क्यों? तो ये सुनो। ब्राउन के जैसा ही है, ब्राउन के जैसा ही है ये स्विच, बट ये क्लिक ये क्लिक भी आती है, और इसका टेक्टाइल भी उससे स्ट्रॉन्ग, ठीक है ना। तो ब्राउन, सॉरी, ब्राउन ब्राउन थे लीनियर, सॉरी ब्राउन थे तुम्हारे टेक्टाइल, जिसमें टेक्टाइल फील हो रहा था। रेड है लीनियर, जिसमें कुछ नहीं फील हो रहा था। और ब्लू है टेक्टाइल एंड क्लिकी, या फिर खाली क्लिकी भी लोग कह देते हैं। टेक्टाइल भी है और क्लिकी भी है, ठीक है। तो इसमें ये चीज़ आवाज़ भी करता है, और ये फील भी अच्छा होता है, ठीक है। कि ऑलरेडी लगा हुआ है, वो दिखा देते हैं वो सब। है ना, बहुत इरिटेटिंग होता है भाई कुछ लोगों के लिए, खासकर दूसरे लोगों के लिए। खुद के लिए तुमको अच्छा लगे तो लगे। ठीक है, चलो लगा। और नोट पैड खोलो, ये है ब्लू, ये है ब्राउन, ये है रेड। अच्छा, या बेटर रहेगा मैं स्क्रीन पे दिखाता भी हूँ कि ये कब प्रेस हो रहा है, ठीक है। तो ठीक है ना, जैसे जैसे प्रेस होगा यहाँ पे तुमको दिखता भी जाएगा। ये है ब्लू, एक्सप्रेशन पॉइंट पे कितने पे दिख रहा है स्क्रीन, वो ज़रूरी है। ये अपने को फील भी हुआ, साउंड भी किया, फील भी हुआ, साउंड भी किया। ये है ब्राउन, और ये है, और सब में थोड़ा सा प्रेशर का भी डिफरेंस होता है, किसमें कितनी ताकत होगी। ये हरा रेड, और ये देखो अभी देखो देखो, तुमको दिखाना चाहता हूँ क्या, देखो एकदम जरा सा दबाया तुरंत आ गया। ये हमको पता ही नहीं चल रहा है ये कितना डिस्टेंस पे। तो जब फर्स्ट टाइम यूज करता है वो रेड को पूरा दबाता जाता है, पूरा सुना देता है।
चलो एक इधर है। अच्छा, ब्लू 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 ब्लू। इतना दबाने की जरूरत है, पूरा नीचे तक दबाने की जरूरत नहीं, थोड़ा दबाने की जरूरत है। सेम विथ ब्राउन, पूरा नीचे दबाने की जरूरत नहीं, अगर दबाना पड़े तो ऐसा आवाज आता है। देखिए स्टार्टिंग में इतने से फूल लगता है। सेम नाउ विथ रेड। ठीक है, लेकिन लोग यूज कैसे करेंगे? रेड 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 रेड, ब्राउन ब्राउन ब्राउन, ब्लू। चलो तीन की खत्म, फिर